सो गाइज़ यहाँ पे हमारे पास HP का LaserJet Pro M403 DN ये प्रिंटर है और इसमें जब हम इसको ऑन कर रहे हैं तो इसमें कर्व करके गेयर की आवाज़ आ रही है। तो मैं आपको सुनाता हूँ। ये देखिए इस तरह की कुछ गेयर की आवाज़ है। ये जो है काफ़ी तेज़ सुनाई देती है जब भी हम प्रिंटर ऑन कर रहे हैं तब। और प्रिंटर हमारा रेडी है और अगर हम प्रिंट देते हैं तो कंप्यूटर से प्रिंट भी आ जाता है। तो चलिए मैं आपको टेस्ट पेज दे के प्रिंट करके चेक कराता हूँ कि जब हम कंप्यूटर से टेस्ट प्रिंट दे रहे हैं तो प्रिंट आ रहा है, लेकिन ये उसके साथ ये गेयर वाली आवाज़ भी आ रही है। तो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। आप ये देखिए मैंने टेस्ट प्रिंट दिया है और गेयर की कितनी तेज़ आवाज़ आ रही है आप देख सकते हैं। और ये देखिए प्रिंट भी हमारा जो है बाहर प्रिंट होकर आ गया। तो मैं बताऊंगा ये प्रॉब्लम किस वजह से होती है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है गेयर की वजह से भी आ सकती है। आप अपने प्रिंटर में गेयर चेंज या रिप्लेस करके देख सकते हैं। यहाँ पे इस जगह गेयर्स होते हैं और यहाँ पे आप जो है इजीली गेयर रिप्लेस करके देख सकते हैं। जो गेयर घिसा हुआ होगा उसको आपको रिप्लेस करना होगा नए पार्ट के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे ये वाला खोला था और यहाँ पे मुझे ये प्रॉब्लम नहीं मिली थी। उसके बाद मैंने इसके आगे एक और गेयर होते हैं क्लच जिसको बोलते हैं, इसको मैंने खोल के यहाँ पे इसको रिपेयर किया।